अस्सलाम वालेकुम ऑल मेंबर कैसे हैं। ये हमारा फार प्लांट है। तो ये एलिवेटर है, ये स्क्रीन है। इसका ये मसला हुआ है, अब हम आपको बताएंगे। ये इसका काबला है, ये काबला इस वजह से टूटा है ताकि लूज़ हो गया था, समझो थोड़ा सा ढीला हो चुका था, इस वजह से काबला हमारा टूट गया। तो ये इसकी पुली है, ये मोटर है स्क्रीन को जो घुमाती है। ये हमारा वेट है, यहाँ पे वाइब्रेशन जब होती है तो इस वजह से ये काबला हमारा टूट गया। अभी हम इसको निकालेंगे, फिर दिखाते हैं कैसे इसको निकालेंगे। 1 इंच अंदर टूट चुका है। ये हमारा अभी काबला निकल चुका है, देखो इतना सा काबला 1 इंच गहराई में था, तो अभी निकल चुका है। अब इसको हम फिटिंग करेंगे इसकी। अभी ये इसकी फिटिंग